नमस्कार, मैं कोनिका दास और आप देख रहे हैं आई न्यूज के न्यूज बुलेटिन में आपका स्वागत है। नजर डालते अब तक की सुर्खियों पर। झारखंड के साहिबगंज जिले में क्षेत्र में 3 दिनों से लगातार रुक रुक कर हो रही बारिशों के कारण जनजीवन है अस्त व्यस्त। झारखंड से विकास कुमार पंडित की रिपोर्ट। अब तक के लिए बस इतना ही। बने रहिए आई न्यूज के साथ, हर खबर पर पहली नजर।